हेलो गाइस, तो यहाँ पे देखिएगा हमारे पास जो डिवाइस है अभी वो है सैमसंग गैलेक्सी S24 अल्ट्रा। एंड इस डिवाइस के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप यहाँ पे टाइप करते हो ना तो आपको यहाँ पे साउंड सुनाई देता है। ठीक है, अगर आपको ये साउंड बंद करना है तो फिर आप उस साउंड को बंद कैसे कर सकते हो उसके बारे में आज बात करेंगे। सबसे पहले इस साउंड को बंद करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो आपका सैमसंग गैलेक्सी S24 अल्ट्रा है यहाँ पे आपको क्लिक करना है सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद अगर आपको ध्यान से देखोगे तो आपको यहाँ पे जो है नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। और जैसे जैसे आप नीचे की ओर स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन दिखेंगे, जैसे कि मोड है, कॉन्ट्रास्ट है, उसके बाद में आपको यहाँ पे दिखेगा वॉइस इनपुट, ट्रांसलेशन, ठीक है, स्वाइप टच एंड फीडबैक। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जाने के बाद ये देखिए आपको टच फीडबैक पे क्लिक करना है। ठीक है, टच फीडबैक में आने के बाद आपको साउंड का ऑप्शन दिखेगा, उसे आपको बंद कर देना है। जैसे आप इसे बंद कर दोगे ये वाले ऑप्शंस को, तो उसके बाद आपको वापस आना है, बैक करना है एंड उसके बाद आप टाइप करोगे तो आपका साउंड जो है वो ऑटोमेटिकली कम्प्लीटली बंद हो जाएगा। तो ये है साउंड का फीचर्स। ओके।